बहरमपुर टीकापुर मार्ग की पटरी गड्ढा मुक्त होगी, शुरू हुआ मरम्मत का कार्य। बहरमपुर टीकापुर मार्ग की लंबाई लगभग 10 किलोमीटर है। सड़क के दोनों तरफ की पटरी जगह जगह क्षतिग्रस्त हो गई है। पटरी पर गड्ढे हो गए हैं, जिससे हमेशा दुर्घटना की आशंका बनी रहती है। लोक निर्माण विभाग द्वारा सड़क पटरी के मरम्मत का कार्य कराया जा रहा है। अब सड़क गड्ढा मुक्त हो जाएगी और साथ ही दुर्घटना की आशंका भी कम हो जाएगी। आप देख सकते हैं कि बहरमपुर टीकापुर मार्ग पर मजदूर सड़क के मरम्मत का कार्य कर रहे हैं, सफाई का कार्य कर रहे हैं।